एक लता एक आशा, दोनों ने सुर को साधा। अंतर क्या दोनों की साधना में बोलो। एक की आवाज सत्यम शिवम सुंदरम है, दूजे की आवाज में जीवन का हर रास राग रंग और उमंग है। लता दीदी की आवाज में साक्षात सरस्वती है, तो आशा ताई की आवाज बिल्कुल देवी लक्ष्मी सी है, जो चंचला है, उत्सव के रंग उड़ाती है, रिझाती है, लुभाती है, हर एहसास को छू कर जाती है। कौन कहता है कि फिल्म इंडस्ट्री वो जगह है जहां परिवार का कोई बड़ा मशहूर हो जाए तो बाद में आने वाली प्रतिभा अपनों के बड़ों से बोझ तले दब जाती है। आशा ताई ने इस कहावत को पूरी तरह झुठला दिया। जब जब लता दीदी के साथ गाने का मौका मिला तो उनसे कमतर नहीं रही। इसका सबसे बड़ा उदाहरण फिल्म उत्सव का एक गाना है, मन क्यों बहका रे बहका आधी रात को। लता जी की आवाज इस गाने में दिल में उतर जाती है। आशा ताई का अंदाज दिल को छू जाता है। ऐसे लगभग 80 गाने दोनों बहनों ने मिलकर गाए, लेकिन एक भी गाना ऐसा नहीं है जिसमें एक को बेहतर और दूसरे को कमतर कहा जा सके। पंचम दा ने आशा ताई से हाई रेंज के गाने गवाए। यही आशा ताई की खासियत थी। उन्होंने अपनी पहचान लता दीदी से अलग बनाई। सबसे ज्यादा स्टूडियो रिकॉर्डिंग गाने के लिए गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज करवाना, 7 बार फिल्म फेयर बेस्ट फीमेल प्लेबैक अवार्ड और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पाना, ये आशा ताई की असाधारण उपलब्धि थी। फिल्म उमराव जान में दिल चीज क्या है, इन आंखों की मस्ती के दीवाने से लेकर रंग रंग रंगीला रे गाने की विधिवताएं देखिए। गजल से लेकर भजन तक, पॉप से लेकर हिप हॉप तक, मेलोडी से लेकर कैबरे तक, आशा ताई ने क्या क्या नहीं गाया। जिनके गायिका ने चुरा लिया था दिल को, उनका अपने फैंस से नजर चुरा कर निकल जाना, बदलकर उनके जिंदगानी आज बदल जाना, मुंह मोड़कर दूर बेहद दूर निकल जाना, करोड़ों फैंस के दिल को तोड़ गया है। सिबाका गीतमाला और चित्रहार के जमाने के फैंस से लेकर जेनजी तक के करोड़ों फैंस को जो आवाज तक अपनी सी लगती थी, वो आज अचानक बेगाना कर छोड़ गई। आशा जी का जाना संगीत जगत की अमिट आशा का खो जाना है। ये कमी कौन दूर करेगा अब? आंखों की ये नमी कौन पहुंचेगा अब?